नमस्कार दोस्तों, मैं रवि कुमार चंद्रनगर गांव पालिका वार्ड नंबर 4 सरलाही नेपाल से ऑल इलेक्ट्रॉनिक रिपेयर चैनल में आप सबको स्वागत करता हूं। दोस्तों हमारे पास एक चाइना यूनिवर्सल एलईडी टीवी आया है। दोस्तों इस एलईडी टीवी में साउंड का प्रॉब्लम है। दोस्तों यहाँ पे हम जब ऑडियो वीडियो सिग्नल देते हैं, देने के बाद यहाँ पे कोई एम्पलीफाई कर कोई भी ऑडियो प्रेजेंट नहीं होता है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो आइए हम आपको चेक कर दिखाते हैं कि इसमें क्या है और कैसा है सो। ठीक है दोस्तों, तो आप देख पा रहे होंगे हमने यहाँ पे पावर दिए और देने के बाद ये टीवी ऑन भी हुआ। दोस्तों देखेंगे आप, ये टीवी ऑन हुआ और ऑन होने के बाद यहाँ पर वीडियो भी देने लगा है दोस्तों, पर ऑडियो कुछ देखने के लिए सुनने के लिए कुछ भी नहीं मिल रहा है दोस्तों। ठीक है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे देखा जाए आइए हम आपको दिखाते हैं दोस्तों। तो ये देखने से पहले, इस समस्या को हल करने से पहले मैं आपको दिखाना चाहूँगा दोस्तों कि इस एलईडी टीवी में साउंड यहाँ से बिल्कुल फुल है। आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, हमारे पास ये रिमोट हो गया। ठीक है, और ये बढ़ाने पर आप देख पा रहे होंगे 100% है। ठीक है दोस्तों, जैसे हम यहाँ पर कम करते हैं तो आप देख पा रहे होंगे कम भी हो रहा है। ठीक है, जैसे हम इसको प्लस करते हैं तो ये ज़्यादा भी हो रहा है दोस्तों। ठीक है, और आप देख पा रहे होंगे हमारे पास ये रिसीवर हो गया जहाँ से हम ऑडियो वीडियो सिग्नल देते हैं दोस्तों। तो इसको क्लिक करने से आप देख पा रहे होंगे दोस्तों यहाँ पर फुल साउंड है। ठीक है दोस्तों, और ऐसा भी नहीं है कि हम रिमोट से इसको साउंड म्यूट किए हैं दोस्तों। ठीक है, आप देख पा रहे होंगे आइए दोस्तों हम आपको दिखाते हैं इस टीवी में। जब हम म्यूट बटन को क्लिक करते हैं, म्यूट बटन को क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर म्यूट का इंडिकेट कर रहा है कि आपका ऑडियो म्यूट किया गया है सो। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे हमने सभी चीज़ कर लिए। करने के बाद आप देख पा रहे होंगे कि ये स्क्रीन पे पिचकर तो दे रहा है पर साउंड कुछ भी नहीं आ रहा है दोस्तों। ठीक है, तो आइए इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक किया जाए, कैसे चेक किया जाए, हम आपको बताएंगे दोस्तों। ठीक है, तो ये प्रॉब्लम जो हो सकता है दोस्तों, आपका जिस चीज़ से आप ऑडियो वीडियो सिग्नल दे रहे हैं वहाँ से भी प्रॉब्लम हो सकता है। ठीक है दोस्तों, दूसरा चीज़, जहाँ पे आप ऑडियो वीडियो सिग्नल इन करते हैं, जहाँ पे इन करने के लिए जो सॉकेट लगा हुआ रहता है दोस्तों, वहाँ से भी प्रॉब्लम हो सकता है। ठीक है दोस्तों, वहाँ से अगर प्रॉब्लम न हो तो जो आपका मदरबोर्ड होता है, जिस बोर्ड से आपको ऑडियो वीडियो सिग्नल इन करता है, ठीक है, तो वीडियो तो आपका बन रहा है, ऑडियो जो सिग्नल इन होता है और इन होने के बाद ऑडियो आईसी में जाके एम्पलीफाई करके आपके आउटपुट स्पीकर है उसमें जाता है। ठीक है दोस्तों, तो जो आउटपुट जो आईसी है, ऑडियो आईसी है, वो भी ख़राब हो सकता है दोस्तों। ठीक है, जिसके वजह से आपका ऐसा प्रॉब्लम देखने के लिए मिल सकता है। तीसरा चीज़ ये भी हो सकता है दोस्तों कि जो ये स्पीकर लगा हुआ है वो ये स्पीकर भी ख़राब हो सकता है। तो आइए दोस्तों हम आपको सारा चीज़ दिखाते हैं कि किस प्रकार से और कैसे हो सकता है दोस्तों। तो दोस्तों मैं ये भी बताना चाहूँगा कि हमारे चैनल पे आपको A to Z ऑल इलेक्ट्रॉनिक का रिपेयरिंग वीडियो मिल जाएगा। ठीक है, और जो भी मिलेगा बिल्कुल राइट मिलेगा, फेक वीडियो कभी भी नहीं मिलेगा दोस्तों। तो दोस्तों अगर ऐसा वीडियो देखना चाहते हैं, इस काम को सीखना चाहते हैं, तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले दोस्तों। तो आइए दोस्तों इस मोबाइल को हम स्टैंड में सेट कर लेते हैं और सेट करके हम आपको सारा चीज़ स्टेप बाय स्टेप कर दिखाते हैं कि इसको किस प्रकार से चेक करना है कि कहाँ से क्या प्रॉब्लम है सो। ठीक है दोस्तों, तो आइए इस टीवी को हम यहाँ पे इस टेबल पे रख देंगे। ठीक है दोस्तों, और रखने के बाद सबसे पहले यहाँ से हम इसका पावर रिमूव कर देंगे। आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, इसका हमने पावर रिमूव कर दिए हैं और ये ऑडियो वीडियो कट हो गया दोस्तों, उसको भी हम रिमूव कर देंगे। ठीक है, और ये सब करने के बाद इस टीवी को हम फटाफट खोल लेंगे दोस्तों। ठीक है, आइए इस टीवी को हम फटाफट खोल लेते हैं।
ठीक है दोस्तों। और ध्यान रहे दोस्तों, जब आप इस टीवी को लेटाएंगे, जब पलटेंगे, स्क्रीन को रखेंगे दोस्तों, तो आपको ध्यान देना है कि आपके टेबल पे कुछ भी नहीं होना चाहिए। अगर आपके टेबल पे कुछ ऐसा होगा तो आपका स्क्रीन टूट जाएगा दोस्तों। तो आप समझ पा रहे होंगे 500 के चक्कर में आपको कई हज़ार तीरना पड़ सकता है, ठीक है ना। तो कोई भी ऐसा गलती ना करे जिसके वजह से आपको कोई लॉस हो, ठीक है, कोई घाटा हो, ऐसा कोई भी गलती नहीं करना है। आइए दोस्तों, हम आपको दिखाते हैं कि किस प्रकार से इसको बाकी काम किया जाए, किस प्रकार से चेक किया जाए, कैसे फाइंड किया जाए कि कौन सा प्रॉब्लम क्या हो सकता है और कहाँ से हो सकता है दोस्तों, ठीक है दोस्तों। तो सबसे पहले आप चेक कर लें कि जो आप जिस भी चीज़ से ऑडियो वीडियो सिग्नल देते हैं दोस्तों, उसको आप चेक कर लें, ठीक है। अगर आप मैकेनिक है तो बिल्कुल आपको पता होगा कि जो हमारा ये रिसीवर है बिल्कुल ठीक होगा, जहाँ से आप ऑडियो वीडियो सिग्नल देते हैं वो बिल्कुल ठीक होगा, ठीक है ना जी। तो इसके बाद क्या प्रॉब्लम हो सकता है, यहाँ पे जो ऑडियो वीडियो का जो सॉकेट लगा हुआ है दोस्तों, यहाँ पे जंग लगने के वजह से भी आपका कुछ प्रॉब्लम दिखाई देंगे। जंग लग जाएगा, या तो ऑडियो वीडियो का जो कट होता है वो भी टूट जाता है, उसी में रहता है, जिसके वजह से भी ऐसा प्रॉब्लम आ सकता है दोस्तों। दूसरा चीज़ ये भी है कि यहाँ पे प्रोटेक्शन के लिए आपको कैपेसिटर लगा हुआ रहता है, डायोड लगा हुआ रहता है, वो ख़राब हो जाने के बाद भी ऐसा प्रॉब्लम आपको दिखने के लिए मिल सकता है दोस्तों। तो ये सब करने से पहले हम क्या करेंगे दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पे हम फिर से ऑडियो वीडियो सिग्नल देंगे, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे हम फिर से ऑडियो वीडियो सिग्नल देंगे और एक दूसरे स्पीकर आउटपुट में एक दूसरा स्पीकर लगाकर चेक कर लेंगे कि क्या स्पीकर में प्रॉब्लम है कि इस मदरबोर्ड में प्रॉब्लम है, ठीक है दोस्तों। तो आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, यहाँ पर पिचकर देने लगा है, ठीक है दोस्तों, यहाँ पर पिचकर दे रहा है पर आवाज़ कुछ भी नहीं शो कर रहा है, ठीक है। तो आइए हम चेक कर लेते हैं यहाँ पर एक दूसरा स्पीकर लगाकर। सबसे पहले हम यही करेंगे दोस्तों, एक दूसरा स्पीकर लगाकर आप चेक कर ले, ठीक है दोस्तों। आप देख पा रहे होंगे हमने यहाँ पर कनेक्शन करके रखे हैं दोस्तों, और इसको हम चेक कर लेंगे यहाँ पे। आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, आवाज़ करने लगा है, ठीक है। आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, इसमें 110% ये स्पीकर का प्रॉब्लम है दोस्तों। आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, इसमें स्पीकर का प्रॉब्लम है। इसमें जो स्पीकर लगा हुआ है दोस्तों, ये बिल्कुल बहुत छोटा है, और छोटा होने की वजह से ऐसा प्रॉब्लम आया है कि ये जल चुका है दोस्तों, ठीक है ना, जल चुका है, कनेक्शन कट चुका होगा, जिसके वजह से ऐसा प्रॉब्लम दिखाई दे रहा है दोस्तों। तो आइए हम इसको क्या करेंगे, सबसे पहले स्क्रैच कर देख लेंगे कि इस प्रॉब्लम कहाँ से है तो, ठीक है ना। ये स्पीकर रिपेयर हो सकता है कि नहीं हो सकता है, वो हम आपको चेक कर दिखाएंगे दोस्तों। अगर इसका कॉइल जर गया होगा तो ये रिपेयर नहीं हो सकता है दोस्तों, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस यहाँ से कनेक्टर को हम बाहर निकाल लेंगे, ठीक है। इस कनेक्टर को हमने बाहर निकाले, और निकालने के बाद यहाँ पे हम कंटिन्यूटी में लगाकर चेक कर लेंगे कि ये स्पीकर कौन से सिचुएशन में है। अगर इसका वायर कट गया होगा दोस्तों, तो ये कंटिन्यूटी से कोई कुछ भी नहीं दिखाई देगा दोस्तों। अब देख पा रहे होंगे दोस्तों, इसका वायर कट गया है। अगर वायर नहीं कटा होता तो कहीं ना कहीं कुछ भी यहाँ पे वैल्यू शो करना था इसको, पर यहाँ पर कोई भी वैल्यू शो नहीं कर रहा है, तो ये इसका वायर कट गया है, ठीक है दोस्तों। आइए इसको भी हम चेक कर लेते हैं। आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, इसका भी वायर कट गया है, ठीक है। तो आइए हम इसको रिपेयर करने की कोशिश करते हैं दोस्तों, कि इसको किस प्रकार से रिपेयर किया जाए। हम आपको सारा चीज़ स्टेप बाय स्टेप सारा चीज़ हम दिखाते हैं दोस्तों, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे थोड़ा सा ग्लू रखेंगे, और ग्लू रखने के बाद इसको हम रिमूव करेंगे दोस्तों। हमारे पास ये ग्लू रिमूवर है दोस्तों। ये ग्लू रिमूवर है,
इस ग्लू रिमूवर को यहाँ पे डालेंगे और डालने के बाद इसको हम रिमूव करेंगे। ठीक है दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे हमने यहाँ पे डाले और डालने के बाद इसको हम रिमूव करने की कोशिश करेंगे अभी। तो हमारे पास ये मल्टीमीटर में सुई लगाए हैं दोस्तों, इस सुई से हम इसको रिमूव करेंगे। यहाँ पे इसका वायर दिख रहा है दोस्तों, उसको हम बाहर निकाल देंगे। ये 2 वायर यहाँ पे निकल गया दोस्तों, उसको हम क्या कर लेंगे, एक बार कंटिन्यूटी लगाकर चेक कर लेंगे दोस्तों। माफ़ कीजिएगा, इतना छोटा सा चीज़ है, पतला सा चीज़ है कि हम आपको दिखा नहीं सकते हैं दोस्तों। बस कंटिन्यूटी से हम चेक कर ही दिखा सकते हैं कि ये सही है या ख़राब है। सो एक तरफ हम इसको लगाएं, आप देख पा रहे दोस्तों ये स्पीकर बिल्कुल ठीक है। आप देख पा रहे होंगे, सुन पा रहे होंगे, ये बिल्कुल ठीक है। तो आइए हम इसको रिपेयर करते हैं और इस वाले को भी चेक कर लेते हैं दोस्तों। इस वाले को भी सेम उसी प्रोसेस से हम चेक करेंगे। यहाँ पे सबसे पहले इसको हम यहाँ पे ऑलरेडी काम हो चुका है दोस्तों, काम किया गया है और यहाँ पे तो कनेक्शन सभी ठीक ही दिख रहा है दोस्तों। आइए इसको भी हम रिमूव कर चेक कर लेते हैं। अब देख पा रहे होंगे दोस्तों, ये भी बिल्कुल ठीक है। तो आइए इसको हम सभी को रिपेयर कर लेते हैं एक बार अच्छे से। सभी का कनेक्शन कट कर नया वायर हम कर लेते हैं। जी दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा, आइए इसको किस प्रकार से किया जाए हम आपको बताते हैं दोस्तों। अब देख पा रहे हैं दोस्तों, यहाँ पर शो करने लगा है, ठीक है दोस्तों। पर इस बार से भी आपको चेक कर लेना है सभी वायर का। ये जो है दोस्तों, इसको भी चेक कर लेना है। और आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, ये जो है दोस्तों, इसको यहाँ से छुड़ा देना है, इसको इस प्रकार से हटाना है, ठीक है दोस्तों। और ऊपर का जो ग्लू होगा दोस्तों, ये ऑटोमेटिक हटने लगेगा, हट जाएगा, ठीक है। इसको अच्छे से साफ कर देना है यहाँ पे।
कि आपका कनेक्शन दिखने लगे। ठीक है, और ये जो वायर है दोस्तों, यहाँ पे हम इसको अटैच कर देंगे। इस वाले में अटैच कर देंगे। ठीक है दोस्तों, इस वाले में हमने अटैच कर दिए। और करने के बाद आइए हम आपको दिखाते हैं चेक करके। आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, ये बजने लगा है। ठीक है, ठीक है दोस्तों, ये हमारा रिपेयर हो गया है। अब इसके बाद इसको भी हम रिपेयर कर लेंगे, ये वाले को। ठीक है दोस्तों, तो इसको भी इसी प्रकार से आपको साफ़ कर लेना है सबसे पहले सभी को। बदलने के लिए तो कोई भी बदल सकता है दोस्तों, दूसरा स्पीकर लगा सकता है, पर उसी चीज़ को चला देना बड़ी बात होता है दोस्तों। तो इसको अच्छे से पहले यहाँ पे आप साफ़ कर दें, जो ग्लू लगा हुआ है उसको छुड़ा दें आप। और छुड़ाने के बाद देख पा रहे होंगे दोस्तों, ठीक है दोस्तों, ऐसे इसको छुड़ा देना है सभी को। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे हम इसको साफ कर देंगे। और यहाँ पे जो कॉइल में से जो वायर निकल रहा है दोस्तों, जैसे स्पीकर का कॉइल का जो वायर निकल रहा है दोस्तों, उसको आप ट्रैक करें। मेरा मिल गया है दोस्तों। सॉरी दोस्तों, ये ख़त्म है। मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, यहाँ पे इसका कनेक्शन निकला हुआ है दोस्तों। अंदर से जो तार आए हैं, वायर, कॉइल, इसको आप बाहर निकाल लें और उसको सोल्ड कर दे, आपका चलने लगेगा दोस्तों। ठीक है, माफ़ कीजिएगा दोस्तों, ये स्पीकर रिपेयर नहीं हो सकता है दोस्तों। इसका सभी के सभी कॉइल ख़त्म हो गया है। तो हमारे पास इस मॉडल का स्पीकर भी नहीं है। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, इसको हटा देंगे।
यहाँ पे इसका अब कोई काम नहीं रह जाएगा दोस्तों। ठीक है, आइए इसको खोल लेते हैं। खोल कर वहाँ पे हम फिर से सेट कर देंगे, ताकि आगे चलकर कोई अगर स्पीकर मैं लगाना चाहूँ तो लग सके। ठीक है दोस्तों, आइए हम आपको दिखाते हैं। बजने लगा है। अपनी अदा की जल को इतनी तूल लगाते हैं कि आपके अपने बेटे की जिंदगी मुख्तसर हो जाए। जो अल्लाह की मर्जी, लेकिन ये इस घर में नहीं रहेगी। अपनी बेटी को पाल पोस दोस्तों हमने इसका आवाज़ कम कर दिए हैं। ठीक है, और आइए इसको अच्छे से हम सेट कर देते हैं। और ये काम क्या करेंगे दोस्तों, इस स्पीकर को हम इसमें सेट करेंगे। ठीक है, इस स्पीकर को इसमें चलाना है और किस प्रकार से चलाना है हम आपको दिखाते हैं। इसको हम क्या करेंगे, एक डवा लेकर डवा में पैक कर कर और इसके जो बैक कवर है दोस्तों, उस कवर में हम चिपका देंगे दोस्तों। अच्छे से चिपका देंगे कि ये चलने लगे और कोई दिक्कत भी ना हो दोस्तों। और ये भी चीज़ है दोस्तों, ये स्पीकर कभी ख़राब नहीं होगा। मानते हैं कि अंदर का ख़राब हो जाएगा तो हो जाएगा, पर ये जो बाहर का है, बाहर वाला स्पीकर ख़राब नहीं होगा दोस्तों, इसलिए कि ये स्पीकर अच्छा है, बढ़िया है, बड़ा सा है। ठीक है, और ये जो अंदर का है तो उसको तो ख़राब होना है दोस्तों, क्योंकि छोटा है, जिसके वजह से। और ये ऑलरेडी इसमें पहले से दूसरा बोर्ड लगा हुआ था दोस्तों। ये जो मदर बोर्ड है दूसरा लगा हुआ था, लोकल वाला। ठीक है, और यहाँ पे बढ़िया वाला मदर बोर्ड लगा है। आइए दोस्तों, यहाँ पे हम इसको टेप मार देंगे कि कोई शॉर्टिंग ना बने, कोई समस्या खड़ा ना हो दोस्तों। उसके लिए इसके लिए यहाँ पे हम एक टेप मार देंगे दोस्तों। क्या हुआ, कोई बात है क्या? ठीक है दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे हमने यहाँ पे इसका टेप मार दिए हैं और उसको हम सेट कर देंगे दोस्तों, क्योंकि ये बजने लगा है, जिसके वजह से हम इसको सेट कर देंगे। ठीक है, और ये काम क्या करेंगे दोस्तों, हम इसको क्या करेंगे दोस्तों, ये जो वाला है दोस्तों जिसको हमने टेप मारे हैं, इसका कनेक्शन हम इस स्पीकर के साथ कर देंगे। इस स्पीकर के साथ करने के बाद क्या है दोस्तों कि अंदर का ये वाला स्पीकर ख़राब भी हो सकता है, पर ये ख़राब नहीं होगा, अच्छा चलेगा दोस्तों। आवाज़ भी एकदम बिल्कुल रहेगा, अच्छा क्लियर रहेगा, क्योंकि जितना बड़ा आपका स्पीकर होगा उतना अच्छा आवाज़ ज़रूर मिलेगा दोस्तों। और उसके अनुसार से आपका मशीन भी होना पड़ता है। इसका लगभग मशीन अच्छा है दोस्तों। ये आपका VST56U 11.2 है दोस्तों। ठीक है ना, ये आप 14 से लेकर और 40 इंच तक के भी LED में सेट कर सकते हैं, बिल्कुल अच्छे से, कोई दिक्कत नहीं बनेगा दोस्तों। अब देख पा रहे होंगे दोस्तों, ये बजने लगा है दोस्तों अब। ठीक है, आपको हीरो बनने का शौक बहुत होता है। ठीक है दोस्तों, तो आइए हम इसको पैक कर देंगे और पैक कर कर इसको किस प्रकार से सेट करना है वो चीज़ हम आपको दिखाएंगे दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो हम इसको सबसे पहले पैक कर लेते हैं और पैक कर कर हम दिखाते हैं कि इसको किस प्रकार से सेट किया जाए। सो जी दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे इस प्रकार से हमने यहाँ पर स्पीकर को सेट कर दिए हैं। ठीक है, ये ख़राब नहीं होगा और अच्छा चलेगा। ठीक है दोस्तों, अगर ये ख़राब भी हो जाता है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा दोस्तों। अंदर वाला ख़राब भी हो जाएगा तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, बिंदास चलता रहेगा दोस्तों।
ठीक है। तो आइए हम आपको इसको वायरिंग कर देते हैं और बाकी हम चेक कराते हैं दोस्तों कि ये कैसा है और किस प्रकार से ये चलेगा। अच्छी आदतें और 10 रुपए के आप देख पा रहे हैं दोस्तों, वायरस से लड़े और उनको फैलने से रोके। अब 10 रुपए का लाइफ पॉइंट और भी बढ़ा। ठीक है दोस्तों, आइए हम इसको सोल्डरिंग कर देंगे यहाँ पे। खाना लगा दिया दोनों के लिए, आ जाए। मैंने कहा का वेट कर, वो आएगा तो खाएंगे। खाने में कुछ जूते खाने का है ना, वहीं से पेट भर जाएगा। पिज़्ज़ा बोलने से पहले जरा सोचती हूँ, तो जुनैद को कभी वहाँ पे मर जाए। ठीक है दोस्तों, आइए दोस्तों अब इसको हम वायरिंग कर देते हैं और जो लांगा है उसको हम टेप मार देंगे दोस्तों, हमारा बिल्कुल ओके हो जाएगा। अब और उसे पूरा करके फिर उस पर बात करेंगे स्ट्राइक ले। जाने थे क्या आप लोग जानते नहीं सबा की अम्मी को कितनी बदमिजाज औरत है। जब अपने शौहर को किसी खातिर में ना लाए तो हमारे भाई को क्या खातिर में लाएंगे। अच्छा ठीक है दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे हमारा बिल्कुल ठीक हो गया है। क्योंकि कोई अच्छी बात तो तुमने करनी। अब इसको हम सेट कर देंगे दोस्तों और सेट कर कर हम चेक कराते हैं दोस्तों आपको। तो उससे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम टेप लगा देंगे दोस्तों कि कोई शॉर्टिंग ना बने। ठीक है दोस्तों, ये हो गया इसका, हम यहाँ पे लगा देंगे। ठीक है दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे ठीक है दोस्तों, आप देख पा रहे हैं हमने यहाँ पे टेप मार दिए हैं। ठीक है, और इसको मारने के बाद यहाँ से हम पावर रिमूव करेंगे इसको। ठीक है दोस्तों, यहाँ से हम पावर इसका रिमूव कर देंगे। पावर कट हमने रिमूव किया और इसको यहाँ पे हम बैठा देंगे। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे इसको हम बैठाएंगे। किसी भी एलईडी टीवी का दोस्तों अगर स्पीकर नहीं मिलने वाला है, छोटा है, इसमें नहीं लगने वाला है, तो आप बाहर से इस प्रकार से जब आप सेट कर देंगे तो बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, और एक हम दवा लेंगे और दवा लेने के बाद ऊपर से रख देंगे और ग्लू गन से इसको चिपका कर उस डब्बे में हम होल्स कर देंगे, हमारा बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। चूहा भी इसको कुछ बिगाड़ नहीं पाएगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो आइए हम आपको एक बार चेक करा देते हैं दोस्तों। तो हम यहाँ पे ज़्यादा नहीं, बस 4 नट कस देंगे चेक कराने के लिए आपको, और चेक करा कर दिखाते हैं दोस्तों कि हमारा ये सेट किस प्रकार से चलेगा और कैसा चलने वाला है सब। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों मैं ये भाई बताना चाहूँगा, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे, ये टेक्निक अगर आपको अच्छा लगे तो कृपया लाइक करें दोस्तों। बहुत मेहनत से बनाना पड़ता है वीडियो दोस्तों।
इसी काम को करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा लगेगा तो 15 से 20 मिनट लग जाएगा दोस्तों, ठीक है ना। आप देख पा रहेंगे ये 30 मिनट का वीडियो है और 30 मिनट का वीडियो बस आपको समझाने और बताने में लगता है दोस्तों। नहीं तो ये प्रॉब्लम है, ये बहुत जल्द, छोटा सा प्रॉब्लम है दोस्तों, इतना बड़ा भी नहीं है, पर जिसको जानकारी नहीं है ना तो इसको लेकर बहुत बड़ा प्रॉब्लम है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, आइए इसको हम पावर दिए और पावर देने के बाद आप देख पा रहेंगे यहाँ पे रेड बत्ती इंडिकेट किया दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पे सोनी आ गया है दोस्तों। आइए हम फिर से यहाँ पर ये वीडियो कट लगाएंगे दोस्तों और इसके बाद हम आपको चेक कर दिखाते हैं इसका साउंड क्वालिटी कैसा रहेगा। इस लड़े को फैलने से रोके। अब 10 रुपए का लाइफ पॉइंट और भी बढ़ा। ठीक है दोस्तों, आप देख पा रहेंगे। आइए हम इसका आवाज़ बढ़ाते हैं। सिर्फ 20 रुपए में। Winter dryness? छुपाओ मत, घटाओ। Non-spotty lotion. इसका विटामिन B3C और EU फॉर्मूला के 10 लेयर डीप एक्शन। आप देख पा रहेंगे दोस्तों हमारा बिल्कुल परफेक्ट हो गया और साउंड भी एकदम बेस्ट है दोस्तों। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें और इस काम को सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों। ये वीडियो देखने के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।